एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा शीत को नहीं एक विशेष सूचना सामना आसी तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली जमापड़ी ओडिशा रे आगामी दिन में शीत होगा नहीं समान रही आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला वार्निंग जारी होती तेज जहाँ जमापड़ी 2 ରୁ 4 डिग्री कम शीत रातिर तापमात्रा कमिबा नहीं आकलन करिछि पाणीपाग केन्द्र तेबे आगामी दिन में केउ सब जिले में अधिक मात्रा शीतर समान रही ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँ फल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर तेबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली बात्या बेंगल प्रभाव में ओडिशा रे शीत कम रही राज्य में किछि स्थान में हालुकार मध्यधरणर वर्षा होगा सहित रातिर तापमात्रा बढ़ुवा नहीं देखा मिली तेबे शुक्रवार ठार राज्य में पुणी शीत बढ़िबार समान रही अथवा आज शीत बढ़िबार समान रही एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर यह सूचना दी जाइछि। पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार राज्य में आगामी 3 ରୁ 4 दिन मध्य विभिन्न स्थान में सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस कमिबार समान रही 2 दिन मध्य कंधमाल कलाहांडी सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और कंधमाल जिले में किछि स्थान में हालुकार मध्यधरणर कुहुड़ी हेबा नहीं आकलन करिछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। सेपरि गुरुवार सकाळ नयागढ़ में 12.6 डिग्री सह राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा रेकर्ड कर सेपरि बौद्ध और उदयगिरी 15.2 डिग्री दारिंगबाड़ी में 16 डिग्री और फुलबाणी में 16.5 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर तेबे आगामी दिन में ओडिशा रे अत्यधिक शीत होगा नहीं आकलन करिछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे या आज मुख्य खबर आपण केउ जिल्लार आम वीडियो को देखुछन्ती आपण अंचल में वर्षार परिमाण केभल रही वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट कर जणांतु। तेबे यह आज मुख्य खबर जदि वीडियोटी आपण मानकु भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करंतु सांगसाथी मानक सहित वीडियो को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करंतु। जदि हम चैनल आपण अछंती प्रथम थर हम चैनल आपण वीडियो देखुछन्ती ताले चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँ फल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट मिलन ओडिशा।